हेलो दोस्तों, आज हम ऐसी दवाई बनाने जा रहे हैं जिसको बनाने के बाद आपको कभी डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जी हाँ, आपको बच्चों को लेकर कभी डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये कफ, सर्दी, खांसी पर बहुत ज्यादा असरदार है। इसके लिए हमें सिर्फ आधी कटोरी गुड़ लगेगा, आधी कटोरी गुड़, और उसमें 2 बड़े इलायची, काली इलायची, 20 काली मिर्च और 1 अदरक का टुकड़ा। इसका हम पाउडर बना लेंगे। 15 से 20 काली मिर्च का हम पाउडर बना लेंगे और इलायची के छिलके उतार कर उसका भी हम अच्छे से पाउडर बना लेंगे। देखिए इस तरह। हमने जितनी क्वांटिटी ली है चीज़ों की उतनी ही ले, ज़्यादा ना लें। इस तरह से पाउडर बना लेंगे हम। फिर हम देखिए, फिर हम अदरक को भी ग्रेट कर लेंगे। आप इसे ग्रेट करके जूस बना सकते हैं। हमने इसी तरह उसको ग्रेट किया है और उसका जूस बना लिया है, थोड़ा सा पानी ऐड करके। फिर हम एक गैस की फ्लेम ऑन करेंगे। एक भगोने में हम ऐड करेंगे गुड़ और आधी कटोरी से भी कम पानी ऐड करेंगे। उसमें ज़्यादा नहीं ऐड करना है, गुड़ पिघलकर ज़्यादा हो जाता है। देखिए, ये सच में बहुत ही फ़ायदेमंद दवा है। मैं खुद अपने बच्चों को खिलाती हूँ। आप ज़रूर ट्राई करके देखें एक बार। आपको कभी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। गुड़ को अच्छे से पिघलने देंगे। जब पूरी तरह से गुड़ मेल्ट हो जाए, पिघल जाए, फिर हम इसमें ऐड करेंगे इलायची पाउडर। जो हमने पाउडर बना रखे हैं वो एक एक करके इसमें ऐड करेंगे। देखिए इस तरह से जब गुड़ अच्छे से पिघल जाए तो हम इसमें डालेंगे, ऐड करेंगे इलायची पाउडर, काली मिर्च पाउडर। अच्छे से मिला लेंगे इसको। 5 मिनट पकने देना है, हमें अच्छे से पकने देना है जब तक ये गुड़ गाढ़ा ना हो जाए। फिर हम इसमें ऐड करेंगे अदरक का जूस, अदरक का पानी।